आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। मुझे आशा ही नहीं अपितु विश्वास है कि चैनल में दिए गए मार्गदर्शन को अपनाकर आप न केवल स्वास्थ्य की दृष्टि से आत्मनिर्भर बनने तथा आयु पर्यंत स्वस्थ रहने में ही सक्षम हो सकेंगे, बल्कि अपने परिवार और पीड़ित मानवता की स्वदेशी चिकित्सा द्वारा सेवा करके एक अद्भुत आनंद का अनुभव भी कर सकेंगे। तो आज के उपचार में मैं आपको खांसी से रिलेटेड कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ। और ये वो खांसी है जिसको हम लोग तर खांसी कहते हैं, बलगम खांसी कहते हैं। मतलब खांसी के साथ आपका बलगम आता है और ये इसी सीजन में होता है जब आपके जाड़े स्टार्ट हो रही हो या जब जाड़ा ख़त्म हो रहा हो, शीत ऋतु ख़त्म हो रही हो, बसंत ऋतु जब आ रही हो, तो इस मौसम में ये बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इसके लिए जो उपचार है वो उपचार मैं बता रहा हूँ। अदरक का रस, अदरक पीस कर कपड़े में रख कर निचोड़ कर छान लें, जिससे आपको अदरक का रस मिल जाएगा। आप अदरक को लीजिए, उसको पीसिए और पीस करके कपड़े में रख करके उससे उसका रस निकाल लीजिए। और शहद, जितना आपको अदरक का रस मिला है उसमें उतना ही शहद मिला लीजिए और मिला करके एक एक चम्मच की मात्रा में थोड़ा सा हल्का सा गर्म कर लीजिए और दिन में 3-4 बार लेने से ही 3-4 दिन में ही कफ खांसी ठीक हो जाती है। मैं इस प्रक्रिया को फिर बताना चाहूँगा कि अदरक का जो रस आपने निकाला है, जितना रस है उतना ही शहद, जितना रस लिया है उतना ही शहद बराबर मात्रा में, दोनों का बराबर मात्रा होगा। और उसे थोड़ा सा हल्का आप उसको गर्म कर दीजिए और इसके बाद दिन में 3-4 बार आप उसको लीजिए और 3-4 दिन में ही जो आपकी कफ खांसी जो हो रही है, बलगम खांसी हो रही है, वो ठीक हो जाती है। और जो छोटे छोटे जो बच्चे हैं, बच्चों को सर्दी खांसी में इस मिश्रण की 1-2 उंगली में जितना आ जाए, एक उंगली में जितना आ जाए, जैसे हमने वो ऐसे रस निकाल लिया अदरक और शहद का उंगली में, और उसको बच्चों को चटाना है। और ये दिन में 2 से 3 बार आप केवल चटाइए। 2-3 दिन में ही जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको आपको आराम मिल जाएगा। छोटे बच्चों के लिए थोड़ा सा उंगली में लेकर के चटाइए दीजिए। और जो लोग बड़े हैं वो लोग 1 चम्मच जो है वो दिन में 3 से 4 बार लीजिए। और 3-4 दिन में ही बड़े लोगों को भी आराम मिल जाएगा और छोटे लोगों को थोड़ा सा मात्रा कम कर लीजिएगा और कम करके दीजिएगा। उनको भी 2-3 बार दीजिए, 3-4 बार दे सकते हैं, तो 2-3 दिनों में वो बच्चों को भी इसमें आराम मिल जाएगा। बुढ़ापे या कमजोरी से जो दमा उठता है, आप देख रहे इस सीजन में जो बूढ़े लोग होते हैं या जो लोग कमज़ोर होते हैं तो उनको एक खांसी होती है, उसी को हम लोग कह रहे हैं कि बुढ़ापे में और कमजोरी से जो दमा उठता है वो खांसी उठती है। उसके लिए थोड़ा इसको और थोड़ा गर्म करके दें। जो मिश्रण आपने बनाया है इस मिश्रण को थोड़ा सा और गर्म कर ले और गर्म करके दें। और इसको भी 3 से 4 दिन आप प्रक्रिया में आप दें तो 8 दिन पिलाने से जो दमे वाली खांसी, जिसको दमा खांसी कहते हैं, उसमें इनको आराम मिल जाएगा। अब जैसे मान लेते हैं कि गला बैठ जाना, तो गला बैठ जाने पर इसे तनिक गर्म कर लें। जैसे सुसुम करके आपने दमा खांसी में दिया था, वैसा ही सुसुम करके गर्म करके आप 2-3 बार जो है अगर आप देते हैं जिनको कि गला बैठ गया है, तो उनको भी ये जो गला बंद हो जाता है, गला बैठ जाता है, गले में जो जुकाम के कारण ऐसा होता है, तो उनका वो जो गला है वो ठीक हो जाता है। जो गला जो बैठा हुआ तो वो गला पूरा खुल जाता है। तो ये जो प्रक्रिया थी, उपचार था, ये हमने घरेलू बताया था। आप इसका यूज़ कीजिए क्योंकि सारी चीज़ें आपके घर में अवेलेबल है। अंग्रेजी दवाओं से अपने आप को बचाइए, उनके साइड इफ़ेक्ट से बचाइए, उनके पॉइजन से अपने शरीर को बचाइए। आयुर्वेद, स्वदेशी चिकित्सा, घरेलू उपचार को अपनाइए और स्वस्थ रहिए। शुक्रिया।